अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल पे आपका इस्तकबाल है। आज मैं आपको खांसी के लिए आसान नुस्खे बताने वाला हूँ। खांसी के लिए पिसी हुई सूट यानी सूखी अदरक शहद पर छिड़क कर रोज़ाना सुबह शाम थोड़ा थोड़ा चाट लीजिए। इससे खांसी में आराम मिलेगा। पुदीने का रस पीने से भी खांसी में आराम मिलेगा। और कुछ खजूरें खाकर 1 कप गर्म पानी पी लीजिए। बलगम पतला होकर खांसी में आराम और दमे में भी आराम मिलेगा। केले के दरख्त का पत्ता सूखने के बाद तवे पर जलाकर उसकी राख शहद में मिलाकर खांसी के मरीज को थोड़ा थोड़ा चटाते रहिए। इससे खांसी में आराम मिलेगा। शहद में प्याज का रस मिलाकर पीने से हर तरह की खांसी में आराम मिलेगा। थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च दूध में जोश देकर पीने से खांसी में आराम मिलेगा। प्याज उबालकर पीने से बलगम निकलता है और खांसी में आराम आता है। गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी और देसी घी मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलेगा। इस तरह दोस्तों आप घर पर ही खांसी के लिए दवा बनाकर ले सकते हैं। दोस्तों हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज़। अच्छा फिर मिलते हैं।